राम राम सा आप सुमित रसिया के चैनल में बड़ा स्वागत है। आज आप मीठा चावल बनावा यानी भिनज बनावा और तीज त्यौहार पर यानी मीठो लागे हम लोग ही बनाया करे। छोटो मोटो त्यौहार रहे तो ये भिनज जरूर बनावे और लो सा आप आज भिनज बनाने शुरू करा। भिनज बनाने वास्ते आप जो लियो गैस चालू कर दा और गैस के माथे आप एक बगोला रख दा। बगोला में आप पानी उन्नो कर ला हाथ ढक दे दा। बगोला में पानी उन्नो यो जिता पानी केस रंगी घोलना बढ़िया ताजो। देखो बगोला में पानी उन्नो गोइन ढक पाड़ ले ला आप आडो काला आएगा। अब आप आए चावल दो और 10-15 मिनट भिजोए रखे जतन आप कोड़ देंगे ने। अब एक महीना का खुरपो गाल हल्लाए ले चावला ने। आप आटिन चावल उन्ना या जी तो कड़ा छोड़ दा गैस चालू कर। कड़ा उन्ना वे तब मैंने 4 टीप घी हमारे गाँव घी है घरों गाय रो मैं गाय रखूँ ये वीडियो थाने भेजो जाओ केड़ो लागे लाइक कर दियो सब्सक्राइब कर दियो। मां सब्सक्राइब जरूर थे आप देखो तो घणो ही हो वीडियो ने कंजूसाई मत करो। कोई गलती रहे तो माफ कर दियो। आगे वीडियो ने शेयर करो। जो उन आगो अपने एक दफा काली मिर्चा लो 4 लूं हमारे वीडियो जरूर देख दियो। आगे शेयर कर दियो सब्सक्राइब जरूर थे लाइक कर दियो। थाने कोई डिमांड रहे तो मन बताइयो कमेंट कर बताइयो। एकले हूँ जो वीडियो थोड़ा सही नहीं आवे माफ कर दियो पर शेयर जरूर कर दियो। आटी तड़तड़ी इसका पानी काली मिर्चा जो बे चावल है जका हम आएगा मिलाएला कलर गोल्डन तो ऑयल मिर्चा महीने मिक्स करना। मैंने गांव में चावल को कलर है जो चावला में उनका कर देवे और बस जो मिक्स कर ले मिक्स योड़े रे बात समझ दे। मैं आज नए तरीके में बनाई अब बता गोल में कलर ने कलर अपन
शक्कर डालना। खाना हल्ला मीठो बहुत हल्दी शक्कर में लीजिए। शक्कर रहता है तो ड्राई फ्रूट एंड काजू पिस्ता टुकड़ा है बेदाना